क्या आपने कभी किसी पक्षी को डांस करते देखा है? ये है वेस्टर्न परोटिया, जिसे बेलरीना बर्ड भी कहा जाता है। पपुआ न्यू गिनी के जंगलों में रहने वाला ये अनोखा पक्षी अपनी डांस परफॉर्मेंस से फीमेल को अट्रैक्ट करता है। अपने शाइनी काले पंखों को ऐसे फैलाता है जैसे कोई स्कर्ट और फिर गोल गोल घूमकर बिल्कुल इंसानी बैलरीना की तरह डांस करता है। फीमेल जितनी ज्यादा इम्प्रेस होती है, मेल के लिए मेटिंग चांस उतना ही बढ़ जाता है। सच मानिए, ये नाचती हुई नेचर की जादूगरी है। और ऐसे ही फैक्ट्स देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें और डांस देखो। इस पक्षी पर लॉन्ग वीडियो देखना चाहते हैं तो ज्यादा से ज्यादा कमेंट